Good morning students. In last video we have seen the evidences of evolution, anatomical evidences, morphological evidences and vestigial organs. In this video let us study the next type of evidences, paleontological evidences. So what is paleontology? Paleontology is the branch of science which deals with the study of fossils. Why the study of fossil is very necessary or important aspect in the field of science? It is very important for the study of extinct animals. So let us study paleontological evidences. In this topic we are also going to see carbon dating method. So let us start our topic. All of you know that branch of science which deals with the study of fossils, means the study of ancient life on the earth, is called as paleontology. So study of history of life on the earth can be done with the help of fossils. So what is fossil or what are fossils? Fossils are the remains of plants, animals, fungi, bacteria and single celled living things that have been replaced by rock material or impressions of organisms preserved in rock. We can also say that fossils are the compressions or impressions or remnant parts of the organisms which are preserved under ground. So open page number 5. Look at the last paragraph. Evidences of evolution, paleontological evidences. A question may arise in your mind that which organisms existed millions of years ago. How can we tell this? Now this secret has been hidden in the earth. आज भी हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि इतने बहुत सालों, मिलियंस ऑफ ईयर्स एगो, कौन से ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे अर्थ पे होते होंगे? तो इसका जो सीक्रेट है वो अर्थ के नीचे हिडन है, मतलब अर्थ के अंदर छुपा हुआ है. लार्ज नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स गेट बरीड ड्यू टू डिजास्टर्स लाइक फ्लड, अर्थक्वेक, वोल्केनोस एक्सेट्रा. बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स क्या हो गया उस टाइम पे जो नेचुरल कैलामिटीज़ आई थी, जैसे फ्लड है, अर्थक्वेक है, वोल्केनोस है, इसकी वजह से बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स जहाँ थे वहीं पे अर्थ के अंदर दफन हो गए, बरीड हो गए. तो वो ऑर्गेनिजम्स अभी भी हम वहाँ थे ये कैसे बता सकते हैं? रेमनेंट्स एंड इम्प्रेशंस ऑफ सच ऑर्गेनिजम्स रिमेन प्रिजर्व्ड अंडरग्राउंड. दीज आर कॉल्ड एज फॉसिल्स एंड स्टडी ऑफ फॉसिल्स इज़ एन इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट ऑफ स्टडी ऑफ इवोल्यूशन. तो ये पॉसिबल होता है फॉसिल्स की वजह से. फॉसिल्स मतलब हमने पहले देखा है फॉसिल्स क्या है, जो डाइड ऑर्गेनिजम्स थे बहुत सालों पहले, जो ऑर्गेनिजम्स मर गए थे उनके जो रिमनेंट पार्ट्स है, मतलब उनके शरीर के जो भी अवशेष अर्थ के अंदर दफन हो गए कोई नेचुरल कैलामिटीज़ की वजह से, उसके ऊपर बहुत सारी मिट्टी की लेयर्स, रॉक फॉर्मेशन हुआ और वो उनके जो कॉम्प्रेस्ड पार्ट्स है, जो इम्प्रेशंस है, वो अंडरग्राउंड प्रिजर्व हो गए. वहाँ पे प्रिजर्व हो गए मतलब उसके ऊपर बार बार दबाव आने की वजह से वो वहाँ पे वैसे की वैसे छप गए. और आज भी एक्सकैवेशन के प्रोसेस में ऐसे फॉसिल रिमेनिंग पार्ट्स जो है ऑर्गेनिजम्स के, वो आज भी मिलते हैं. एंड उसके ऊपर से वो ऑर्गेनिजम्स कितने साल पुराने हैं, कैसे थे, उनका लाइफस्टाइल क्या था, उनके बॉडी का स्ट्रक्चर कैसा था, इस बात की स्टडी आज भी साइंटिस्ट करते हैं. एंड द स्टडी ऑफ फॉसिल्स इज़ एन इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट ऑफ स्टडी ऑफ इवोल्यूशन. इवोल्यूशन की स्टडी अगर करना है तो फॉसिल्स को स्टडी करना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है. इफ वी गॉट एनी फॉसिल देन हाउ कैन वी डिटरमिन द एज ऑफ द ऑर्गेनिज्म. ऑर्गेनिजम्स का एज हम कोई फॉसिल पे से कैसे निकाल सकते हैं? ऑल ऑफ अस नोज दैट ईच एंड एवरी ऑर्गेनिज्म कंज्यूम कार्बन थ्रू आउट देयर लाइफ एंड दिस कार्बन कंजम्पशन ऑफ एनिमल्स एंड प्लांट्स स्टॉप्स आफ्टर डेथ एंड सिंस देन only decaying process of C14 occurs continuously. What is C14? Carbon inside the body of organism present in two different forms. Which are they? One is C
12 and another one is C14. So what is C12 and C14? So now onwards, let us see carbon dating methods. What is carbon dating method? Carbon consumption stops after the death of organism. So carbon inside the body of organism exists in two different forms, which are they? C12 and C14. First of all, we should know the difference between carbon 12 and carbon 14. C14 is isotope of carbon 12. It means that both of them having same number of protons in their nucleus, means 6 protons in carbon 12 and 6 protons in carbon 14. Atomic number of C12 is 6, and as that of C14 is also 6. But atomic mass numbers are different. Atomic mass number of C12 is 12 and atomic mass number of C14 is 14. Okay. So C14 is the isotope of C12. We should also know that how C14 is formed in the atmosphere. Here the diagram is given. Look at the figure. Yahan pe jo अर्थ दिखाया हुआ है उसके अराउंड में एटमॉस्फियर दिखा हुआ है. तो एटमॉस्फियर में स्पेस से आने वाले कॉस्मिक रेज, दे हिट नाइट्रोजन 14. नाइट्रोजन इज एबुंडेंटली फाउंड गैस इन द एटमॉस्फियर. फ्री न्यूट्रॉन्स कमिंग फ्रॉम द स्पेस कोलाइड्स विद द न्यूक्लियस ऑफ N14, मीन्स नाइट्रोजन 14 हैविंग 7 प्रोटॉन्स एंड 7 न्यूट्रॉन्स इन इट्स न्यूक्लियस. स्पेस से आने वाले कॉस्मिक रेज जब एटमॉस्फेयर में एंटर करते हैं, उस टाइम पर 1 न्यूट्रॉन, जो न्यूट्रॉन्स हैं नाइट्रोजन के न्यूक्लियस, नाइट्रोजन विथ 14 एटॉमिक मास नंबर, उसके न्यूक्लियस को हिट करते हैं. न्यूक्लियस में हिट करने के बाद जो 7 प्रोटॉन एंड 7 न्यूट्रॉन्स वाला कॉम्बिनेशन है वो चेंज होके 6 प्रोटॉन्स एंड 8 न्यूट्रॉन्स, ऐसा कॉम्बिनेशन तैयार होता है. बाय डेफिनेशन कार्बन एटम इज द एटम हैविंग 6 प्रोटॉन्स इन इट्स न्यूक्लियस. सो अभी यहाँ पे 6 प्रोटॉन्स है तो ये बन जाता है C14. C14 इज द आइसोटोप ऑफ कार्बन 12. फाइनली व्हाट हैपन्स, यू गॉट इट? What happens? Interaction of cosmic rays with atmospheric nitrogen, and due to nuclear reaction or heating of neutrons of N14, it is converted into new atom with 6 proton and 8 neutron, which is C14. It is a radioactive substance. So keep in your mind that atomic number of carbon is 6. And atomic mass number of carbon is 12, whereas atomic number of nitrogen is 7 and atomic mass number of nitrogen is 14. Atomic number of C14 is 6 and atomic mass number of C14 is 14. And what is the difference between C12 and C14? Let us see. Along with C12, C14 is also consumed by organisms throughout their life, and carbon consumption stops after the death of organism. So carbon is present in the body of dead organism in the form of C12 and C14. What is the difference between C12 and C14? C12, look at this page. C12 is non-radioactive, while C14 is the radioactive substance. What do you mean by radioactive substance or radioactivity? Radioactivity is the property of any atom to emit the radiations from its nucleus. It means that radioactive substance can decay, means it emits the energy continuously in the form of different rays, that is alpha rays, beta rays, gamma rays. As C12 is non-radioactive substance, it does not decay. It means that it does not emit any type of radiations
इट मीन्स दैट इट डज नॉट एमिट एनी टाइप ऑफ एनर्जी. सो इट रिमेन एज इट इज इन द बॉडी ऑफ ऑर्गेनिज्म आफ्टर इट्स डेथ. एंड वॉट अबाउट C14? एज C14 इज रेडियो एक्टिव सब्सटेंस, इट डिकेज एंड एमिट्स एनर्जी कंटिन्यूअसली. सो इट्स मास डिक्रीजेस डे बाय डे आफ्टर द डेथ ऑफ ऑर्गेनिज्म. सो कंपेरेटिवली अमाउंट ऑफ C14 गो ऑन डिक्रीजिंग डे बाय डे एंड आफ्टर द डेथ ऑफ ऑर्गेनिज्म द रेशियो ऑफ C14 इज टू C12 चेंजेस. हेंस वन कैन डिटर्मिन द एज ऑफ एनी फॉसिल और ऑर्गेनिज्म एंड साइंटिस्ट कैन कंक्लूड when it existed or died. In this way, the time passed since the death of a plant or animal can be calculated by measuring the radioactivity of C14 and ratio of C14 to C12 present in their body. And this is called as carbon dating method. It is used in paleontology and anthropology for determining the age of human fossils and manuscripts. Carbon dating method ka use paleontology or anthropology means manav vansh shastra ki study karne ke liye jisme human fossils aur unki hastalikhit matlab manuscripts jo kitne saal purane hai ye dekhne ke liye hota hai carbon dating method ka use. Once the age of fossil been determined by the technique, it becomes very easy to deduce the information about other erstwhile organisms. एक बार अगर हमने ये टेक्निक से फॉसिल की एज डिटरमिन कर ली तो जो पुराने ऑर्गेनिज़म्स हैं erstwhile organisms उस टाइम पे जो एग्जिस्ट करते थे उनके बारे में इंफॉर्मेशन हम इजीली गेन कर सकते हैं. लुक एट दिस अनदर डायग्राम. It seems that vertebrates have been slowly originated from invertebrates. ये कैसे हुआ? Organisms जितने पुराने हैं वो organisms उस time पे आए वाले natural calamities की वजह से ज़मीन में दफन हो गए. उसके बाद जो भी organisms exist करते होंगे उनकी layer उनके ऊपर आएंगी. ऐसे करते करते आज जो modern organisms हैं, मतलब आज जो एव्स बर्ड मैमल्स ये हायर ऑर्गेनिजम्स जो एग्जिस्ट करते हैं वो सबसे ऊपर वाली लेयर में दबे हुए हैं ज़मीन के अंदर. यहाँ पे इस डायग्राम में आपको डिफरेंट एराज दिखाए वाले. एराज मीन्स युग. सबसे नीचे वाला एरा आपको पैलियोजोइक एरा दिखाई देगा जो सबसे बड़ा एरा है, सबसे बड़ा पीरियड है जिसमें पाइसेस एम्फीबिया रेप्टाइल्स मतलब सबसे नीचे इनवर्टिब्रेट्स जिनके पास वर्टिब्रल कॉलम नहीं है ऐसे नीचे की लेयर में आप देख सकते हो स्नेल स्टारफिश. इसके बाद इवोल्यूशन के प्रोसेस में पाइसेस इवॉल्व हुए, नेक्स्ट एम्फीबियर इवॉल्व हुए, यहाँ तक पैलियोजोइक एरा था. इसके बाद जब रेप्टाइल्स का इवोल्यूशन हुआ मतलब रेप्टाइल्स इवॉल्व हुए एम्फीबिया से वो एरा आता है मीज़ोज़ोइक एरिया मतलब मीज़ोज़ोइक एरा मतलब मिडल पीरियड. इसके बाद में आता है मैमल्स का पीरियड. मैमल्स एव्स मतलब बर्ड का इवोल्यूशन रेप्टाइल्स से हुआ, मैमल्स का इवोल्यूशन रेप्टाइल्स से हुआ एंड ये एरा को बोलते हैं सीनोज़ोइक एरा मीन्स मॉडर्न पीरियड जो आज तक चलता है. आई होप यू गॉट इट अप टिल नाउ. सो लेट अस सी नेक्स्ट इंट्रोडक्शन टू साइंटिस्ट. सो लेट अस सी हु डिस्कवर्ड कार्बन डेटिंग मेथड. इट इज़ बेस्ड अपॉन द रेडियो एक्टिव डीके ऑफ नेचुरली अकरिंग C14 एंड इट इज़ डेवलप्ड बाय विलियर्ड लीबे. साइंटिस्ट विलियर्ड लीबे ही हैज़ बीन अवार्डेड विथ नोबल प्राइज इन 1960 फॉर हिज इन्वेंशन. द एज ऑफ द मटेरियल्स डिटर्मिंड बाय दिस मेथड आर पब्लिश्ड इन द जर्नल रेडियो कार्बन. नाउ वी आर डन with this topic. So further you have to read this lesson carefully, this topic carefully, and you have to complete the homework given here. We'll see connecting links and embryological evidences in next video. Till then, stay home, stay safe. Goodbye.